दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप सब लोग। तो चलिए आज मैं आप लोगों को अपना बाड़ी दिखाऊंगी। हम लोगों ने क्या क्या लगा के रखा है, अपना बाड़ी, अपने घर का सीन। आइए देखिए मेरे घर का बाड़ी। ये तो देखिए। दोस्तों देखिए, ये है मेरा घर और इधर से शुरुआत होती है मेरे बाड़ियों की। इधर सामने में हम लोगों ने लगा के रखा है टमाटर। देखिए कितने बड़े बड़े हो गए हैं हम लोगों के घर के टमाटर, ये देखिए। और हम लोगों ने इधर लगा के रखा है जस्ट सामने में ही नींबू का पौधा। ये भी बड़ा हो गया है दोस्तों। इधर से हम लोगों के घर के बाड़ी का कुआं की तरफ जाता है रास्ता, देखिए। और ये जस्ट सामने में है हम लोगों के घर का अनार का पौधा। ये देखिए इसमें फल भी लगे हुए हैं दोस्तों। मेरे घर में सारे लगभग प्रकार के फ्रूट्स हैं दोस्तों, ये देखिए। और इधर से मेरा जस्ट घर ही है, रास्ता उसका। और ये हम लोगों का घर का बंकू है। उधर देखिए खाना बनाने के लिए चूल्हे जल रहे हैं। तो ये रहा मेरे घर का बाड़ी का कुछ सीन। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइए दोस्तों कमेंट में।